आज दोस्तों मैं आपको कोई गाड़ी का डिटेल रिव्यू नहीं देने वाला, बल्कि दोस्तों ट्रैक्टर के बारे में जानकारी देने वाला हूँ। दोस्तों आपको शायद पता नहीं होगा, जिन लोगों के पास वही ट्रैक्टर है उनको तो इस चीज़ का पता होगा कि ट्रैक्टर के अंदर ना वही किलोमीटर कुछ अलग टाइप का होता है। जैसे कि ट्रैक्टर के अंदर दोस्तों हर्स यानी कि घंटों को काउंट किया जाता है, ना कि किलोमीटर को। अब ऐसा क्यों होता है इसके बारे में मैं जानकारी दे देता हूँ। ट्रैक्टर दोस्तों रोड पे कम, खेतों में ज़्यादा चलता है, तो इसकी वजह से ही वही हर्स को काउंट किया जाता है। दोस्तों आपको इस चीज़ के बारे में पता था या नहीं, नीचे कमेंट करके दोस्तों ज़रूर बताएं।